सभी को मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर करिश्मा पौड़ियाल एक बार फिर से सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम जिस औषधि की बात करेंगे वह है वासा अवलेह। सबसे पहले मैं आपको वासा के बारे में कुछ मुख्य बातें बताना चाहूँगी। वासा को हम कास, श्वास रोग यानी कि अस्थमा में प्रयोग कर सकते हैं। वासा को हम रक्तपित्त यानी कि हेमरेजिक कंडीशंस में हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। अब आते हैं इसको बनाने की विधि में। इसको बनाने के लिए हमें कुछ द्रव्यों की आवश्यकता पड़ती है। वह है वासा के पत्ते, जिससे हम क्वाथ बनाएंगे। क्वाथ यानी कि काढ़ा, मिश्री, घृत, पिपली, मधु। सबसे पहले वासा की ताजी पत्तियों को इकट्ठा कर लें। पत्तियों को साफ पानी से धो लें। धोने के बाद उन्हें छोटा छोटा काट लें। काढ़ा बनाने के लिए 4 गुना जल लें। उसे तब तक पकाएं जब तक वह 1/4 रह जाए। उसके बाद काढ़े को छान लें। छानने के बाद काढ़े में ही मिश्री डालकर चाशनी बना लें। चाशनी बनने के बाद उसमें गोघृत मिला दें। इस प्रक्रिया के दौरान चाशनी को करछी से लगातार हिलाते रहें और चाशनी को गर्म करते रहें। जब चाशनी ठंडी होने लगे उस समय उसमें पिपली चूर्ण मिला दें। जब चाशनी पूर्ण रूप से ठंडी हो जाए तो उसमें मधु यानी कि शहद मिला लें। तो यह थी वासा अवलेह बनाने की शास्त्रीय विधि। अब आते हैं इसके विशेष प्रयोगों पर। किस बीमारी में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि राज्यक्षमा यानी ट्यूबरकुलोसिस, कास, श्वास यानी अस्थमा, रक्तपित्त यानी हेमरेजिक कंडीशंस और ज्वर यानी फीवर में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके कुछ अन्य प्रयोग भी हैं, जैसे सर्दी, जुखाम, खांसी में इसका प्रयोग कर सकते हैं। जिनको अधिक कफ बनने की परेशानी होती है उसमें यह बहुत लाभदायी है, क्योंकि इसमें ब्रोमहेक्सिन नाम का एक तत्व पाया जाता है जो कफ को शरीर से बाहर निकालने में सहायक होता है। तो यह थी आज की विशेष औषधि वासा अवलेह। अब मैं आपको अवलेह के बारे में कुछ बातें बताऊंगी। क्वाथ को पकाने पर जो रस क्रिया बनती है उसे हम अवलेह कहते हैं। अवलेह में हम वासा अवलेह, च्यवनप्राश इत्यादि कल्पनाओं को रखते हैं। अवलेह सही रूप से बना है, इसकी परीक्षा हम कैसे कर सकते हैं? पहली परीक्षा, अवलेह को जब आप जल में डालेंगे तो वह जल में डूब जाता है। दूसरी परीक्षा, अवलेह को चम्मच से उठाने पर वह तार रूप में बंधकर उठता है। तीसरी परीक्षा, उंगली से दबाने पर उंगलियों की आकृति उस अवलेह में बन जाती है। चौथी परीक्षा, जिस द्रव्य से अवलेह बनाया जाता है उसी की गंध और उसी का रस अवलेह में आ जाता है। आप सभी से अनुरोध है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।